बकरा ईद के दिन जो शख्स सूरह यासीन की आयत नंबर 82 इन्नमा अमरुहु इदा अर्द शैइन अय्यक़ूल लहू कुन फयकून, इसे जोहर की नमाज के बाद अव्वल आखिर 3-3 मरतबा दुरूद पाक के साथ 111 मरतबा पढ़ेगा तो अल्लाह उस शख्स को ऐसी जगह से रिज़्क़ अता फरमाएगा जहाँ से बंदे का गुमान भी नहीं होगा। उसका हर रुका हुआ काम बनता नजर आएगा और अल्लाह उसे बेशुमार दौलत का